Hello dear students, I am Chandni Jardosh, Assistant Professor at Civil Engineering Department of Mahatma Gandhi Institute located at Navsari. This is the part 3 of the video series of chapter Building Construction under the subject Basics of Civil Engineering. The syllabus that is covered under this video series is as given here. It is the syllabus as per GTU. The contents that are covered under this part 3 of video series are brick masonry, types of brick bonds, typical layout of building, symbols used in electrical layout, symbols used in water supply and plumbing, and symbols used in sanitation. So let's start with understanding brick masonry. ब्रिक मेसोनरी को अंडरस्टैंड करने के लिए पहले हम देखते हैं ब्रिक्स. ब्रिक इज अ बिल्डिंग यूनिट विच इज इन द फॉर्म ऑफ रेक्टेंगुलर ब्लॉक इन विच लेंथ टू ब्रेथ रेशियो इज 2 बट हाइट कैन बी डिफरेंट. ब्रिक एक बिल्डिंग यूनिट होती है जो यूजुअली रेक्टेंगुलर फॉर्म में होती है. उसका लेंथ टू ब्रेथ रेशियो 2 होता है और हाइट डिफरेंट हो सकती है. ये हमने काफ़ी सारी कंस्ट्रक्शन की साइट्स पे देखी ही होगी. Now masonry. Masonry is a bricks or pieces of stone which have been stuck together with cement as a part of wall or building. Masonry एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है, एक ऐसा फॉर्म होता है जिसमें कई सारी ब्रिक्स या तो फिर स्टोन्स एक दूसरे के साथ रखे जाते हैं, एक स्टक किए जाते हैं विद द हेल्प ऑफ सीमेंट और उससे क्या बनाया जाता है, वॉल्स. ओके, that is called masonry. So brick masonry का मतलब the art of laying bricks in mortar in a proper systematic manner gives homogeneous mass which can withstand forces without disintegration called brick masonry. मतलब जो bricks हम एक proper form में lay करते हैं, mortar के थ्रू हम उसको स्टिक कर देते हैं एक दूसरे के साथ और एक पूरा बिल्डिंग का कंपोनेंट बनता है जैसे कि वॉल, उसे बोलते हैं हम ब्रिक मैसोनरी. सो लेट्स स्टडी व्हाई ब्रिक मैसोनरी. हम ब्रिक मैसोनरी क्यों यूज़ करते हैं? बिकॉज द ब्रिक मैसोनरी इज चीपर देन कंपेयर टू स्टोन मैसोनरी. ये थोड़ी सस्ती होती है. ब्रिक्स आर ऑफ यूनिफॉर्म साइज, सब सेम साइज की होती है. अगर स्टोन का देख ले तो स्टोन की साइज़ वेरी करती है अलग अलग स्टोन से, तो ये एक यूनिफॉर्म साइज़ देता है. ब्रिक्स आर वेरी वर्केबल, हम उसे ईजिली एक जगह से दूसरी जगह पे कैरी कर सकते हैं. सो दे आर वेरी वर्केबल. ब्रिक ब्लॉक्स डोंट नीड एनी ड्रेसिंग. ब्रिक ब्लॉक्स को अलग से कोई ड्रेसिंग की ज़रूरत नहीं होती. अगर हम मैसोनरी बना के छोड़ दें तो भी बिल्डिंग एस्थेटिक ही लगती है. जैसे कि ब्रिटिश एरा की कोई बिल्डिंग देख लें तो वो ऐसे ही बना के रखी है, सिर्फ ब्रिक मैसोनरी उनकी दिखती है. नो कॉम्प्लिकेटेड लिफ्टिंग डिवाइसेस आर नेसेसरी इन ब्रिक वर्क. हमें कोई स्पेशल इक्विपमेंट नहीं चाहिए या तो कोई डिवाइस नहीं चाहिए ब्रिक्स को एक जगह से दूसरी जगह पे कैरी करने के लिए. हम जो रेगुलर लेबर्स होते हैं उसको ही यूज़ करते हैं. ब्रिक्स आर वेरी लाइट इन वेट, वो हल्की होती है, हम उसे ईजिली कैरी कर सकते हैं, उसका वज़न ज़्यादा नहीं होता है. इट इज़ ईजिली अवेलेबल, हमें ईजिली आसपास के इलाकों में मिल जाती है. दे डू नॉट रिक्वायर ट्रांसपोर्टेशन फ्रॉम लॉन्ग डिस्टेंस. क्यों? क्योंकि आसपास में ही मिल जाती है तो हमें उसे कहीं दूर से मंगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती. ब्रिक वर्क कैन बी डन बाय लेस स्किल्ड लेबर्स ऑल्सो. उसके लिए हमें कोई स्पेशल लेबर्स नहीं चाहिए, जो रेगुलर लेबरर्स होते हैं वो भी ये ब्रिक मैसोनरी कर सकते हैं. बॉन्डिंग स्ट्रेंथ इज़ वेरी गुड एंड ब्रिक वर्क इज़ मोर ड्यूरेबल. इसकी बॉन्डिंग स्ट्रेंथ अच्छी आती है और इट इज़ ड्यूरेबल, ये ज़्यादा लंबे टाइम तक अच्छे से रहती है. सो हम ब्रिक मैसोनरी का यूज़ करते हैं.
Let's understand the common terms used in brick masonry. First is course. A course is a horizontal layer of bricks or stone. कोर्स क्या होता है? एक हॉरिजॉन्टल लेयर होता है ब्रिक्स या तो स्टोन का. बेड, it is the surface of stone perpendicular to the line of pressure. It indicates the lower surface of the bricks or stone in each course. बेड क्या होता है? जो स्टोन के परपेंडिकुलर होता है या तो ब्रिक के परपेंडिकुलर, लाइन ऑफ एक्शन, लाइन ऑफ प्रेशर के परपेंडिकुलर जो सरफेस होता है ब्रिक का, उसे हम बोलते हैं बेड. बैक, द inner surface of the wall which is not exposed is called the back. The material forming the back is known as backing. जो सरफेस बाहर से नहीं दिखता, अगर कोई रूम बनता है तो हम रूम में बैठ के जो दीवार देखते हैं और जो दीवार की साइड हमें दिखती है उसे हम बोलते हैं बैक. वो बाहर से नहीं दिखती बट अंदर से दिखती है. दैट इज कॉल्ड बैक. फेस, the exterior of the wall exposed to weather is known as face. अगर एक दीवार बना ली तो रूप के अंदर से दिखेगा वो बैक है, तो जो बाहर से दिखेगा उसे हम बोलते हैं फेस. वो फेस जो होता है वो वेदर को एक्सपोज रहता है. The material used in the face of the wall is known as facing. Now hearting. It is the interior portion of a wall between the facing and backing. फेसिंग और बैकिंग के बीच में जो भी पोर्शन होता है हम उसे बोलते हैं हार्टिंग. साइड, इट इज द सरफेस फॉर्मिंग द बाउंड्री और ब्रिक्स और स्टोन इन अ डायरेक्शन ट्रांसवर्स टू द फेस एंड बेड. जो साइड से वॉल दिखती है, जैसे कि कोई डोर की ओपनिंग देख लो, वहां पे हमें वॉल दिखेगी, उसे हम बोलते हैं साइड. जॉइंट, इट इज द जंक्शन ऑफ टू और मोर ब्रिक्स और स्टोन्स. इफ अ जॉइंट इज पैरेलल टू द बेड ऑफ द ब्रिक्स or stone in a course, then it is termed as bed joint. The joint which are perpendicular to the bed joints are termed as vertical joints or side joints or simply joints. एक या दो ब्रिक्स हम साथ में मिलाते हैं, दैट इज जिसका जंक्शन होता है उसे हम बोलते हैं जॉइंट्स. इट इज पैरेलल इफ द जॉइंट इज पैरेलल टू द बेड ऑफ द ब्रिक्स. मतलब जो बेड होती है, फर्स्ट कोर्स हम नीचे हॉरिजॉन्टल जो लेयर रखते हैं उसके पैरेलल होता है तो हम उसे बोलते हैं बेड जॉइंट. और उसके परपेंडिकुलर कोई जॉइंट होता है या तो कोई ब्रिक का जंक्शन होता है उसे हम बोलते हैं वर्टिकल जॉइंट, साइड जॉइंट और सिंपली जॉइंट्स. ओके, नेक्स्ट इज हेडर. इट इज अ ब्रिक और स्टोन which lies with its greatest length at right angles to the face of the work. जो ब्रिक का ऊपर का पोर्शन होता है जो राइट एंगल फेस ऑफ द वर्क के राइट एंगल पे दिखता है, दैट इज कॉल्ड हेडर. इन केस ऑफ स्टोन masonry, header is sometimes known as through stone. The course of brickwork in which all the bricks are laid as headers is known as header course. For example, हेडर में क्या क्या दिखेगा? हमें विड्थ दिखेगी और हाइट दिखेगी. मतलब जो छोटा वाला फेस है वो दिखेगा, उसे हम बोलते हैं हेडर. और जो हेडर रख के हम पूरी दीवार बनाते हैं, मतलब बैकिंग और फेसिंग में हमें दोनों साइड हेडर दिखता है, उसे हम बोलते हैं हेडर कोर्स. नेक्स्ट इज स्ट्रेचर. इट इज अ ब्रिक और अ स्टोन विच लाइज विथ इट्स लॉन्गेस्ट साइड पैरेलल टू द फेस ऑफ वर्क. जो लॉन्गेस्ट साइड होती है ब्रिक की जो हमें दिखती है उसे बोलते हैं स्ट्रेचर. अभी स्ट्रेचर के पार्ट में हमें कौन सी पार्ट दिखेगी ब्रिक की? लेंथ और हाइट. द कोर्स ऑफ ब्रिक वर्क इन विच ऑल द ब्रिक्स आर लेड एज स्ट्रेचर्स इज कॉल्ड एज स्ट्रेचर कोर्स. एक ब्रिक वर्क जो करते हैं जिसमें सारी ब्रिक्स हम स्ट्रेचर के फॉर्म में ले करते हैं, मतलब फेसिंग और बैकिंग दोनों में हमें स्ट्रेचर दिखेगा, ऐसे ब्रिक कोर्स को हम बोलते हैं स्ट्रेचर कोर्स. ये हम आगे डिटेल में स्टडी करेंगे. नेक्स्ट इज बॉन्ड.
This is the method of arranging bricks so that the individual units are tied together. हर एक अलग अलग ब्रिक होती है, उसको एक दूसरे के साथ ज्वाइन करने के लिए हम मोर्टार का यूज़ करते हैं और ये सब करने के बाद एक पूरा कंपोनेंट बनता है बिल्डिंग का। तो ये जो मेथड होती है जिसमें हम ब्रिक्स को एक ब्रिक के दूसरी ब्रिक से ज्वाइन करते हैं यूजिंग मोर्टार, दैट इज कॉल्ड बॉन्ड. Bonding is essential to eliminate continuous vertical joints both in body as well as on the face of the wall. जब भी हम ब्रिक मैसोनरी करते हैं या तो फिर कोई स्टोन मैसोनरी करते हैं तो ये जॉइंट्स होते हैं वो एक स्ट्रेट लाइन में नहीं आने चाहिए वरना उसकी स्ट्रेंथ कम हो जाती है. जैसे कि ये इमेज में ही देख लो, ये जो एक जॉइंट है उसके नीचे ही दूसरी लाइन नहीं आएगी, उसके नीचे एक अलग से ब्रिक आएगी. सो ये कंटिन्यूस लाइन में नहीं होना चाहिए. उसे बोल अगर ऐसा होगा तो ब्रिक जो मैसोनरी होगी, जो वॉल होगी, उसकी स्ट्रेंथ कम हो जाएगी. इसी में देखो हमने अभी हेडर पढ़ा, तो ये जो ब्रिक है उसका जो पार्ट दिखता है उसे बोलते हैं हेडर. मतलब इसकी हमें हाइट दिखी और इसकी विड्थ दिखी, उसे बोलते हैं हेडर. और जो एक हेडर के बाजू में दूसरा हेडर, दूसरे के बाजू में तीसरा, ऐसे पूरी हेडर से लाइन बनती है, उसे हम बोलते हैं हेडर कोर्स. अभी ये देखो, ये है स्ट्रेचर कोर्स. ये स्ट्रेचर मतलब ये होती है हाइट और ये हमें दिखी उसकी लेंथ, तो ये होगा स्ट्रेचर. और एक दूसरे के बाजू में जो हम स्ट्रेचर रख के बनाते हैं उसे बोलते हैं स्ट्रेचर कोर्स. मतलब अब देखते हैं कोर्स मतलब ये एक ब्रिक के बाजू में दूसरी ब्रिक रखी और ये पूरी जो लाइन बनी हो हॉरिजॉन्टल, उसे हम बोलते हैं कोर्स. ओके, आई होप यू गाइज आर गेटिंग इट. द अदर टर्म यूज्ड इज क्लोजर. It is the portion of the brick cut lengthwise in such a manner that its one long face remains uncut. एक पूरा जो अनकट लॉन्ग फेस होता है वो अनकट रहता है. बीच से जो हम काट देते हैं ब्रिक को उसे बोलते हैं क्लोजर. ये सब टर्म्स हमें जीपीएससी एग्जाम्स में काफ़ी बार पूछे गए हैं, या तो अदर कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देख लो तो ये टर्म्स काफ़ी पूछे जाते हैं. नेक्स्ट इज क्वीन क्लोजर. It is the portion of the brick obtained by cutting a brick lengthwise into two portion. अगर lengthwise हम एक ब्रिक को दो पार्ट में कट कर लें, मतलब ऊपर स्ट्रेचर दिखेगा और स्ट्रेचर के पार्ट से हम दो पार्ट में उसे कट कर दें तो उसे बोलते हैं क्वीन क्लोजर. नेक्स्ट इज किंग क्लोजर. दिस आर द पोर्शन ऑफ द ब्रिक obtained by cutting off the triangular piece between the center of one end and the center of one side. This means कि एक ब्रिक होती है, उसको लेंथ वाइज हाफ और उसकी विथ वाइज हाफ और ट्रायंगुलर पोर्शन जो कट कर देते हैं उसके बाद जो ब्रिक बचती है उसे हम बोलते हैं किंग क्लोजर. बेवेल्ड क्लोजर. It is that portion of the brick in which the whole length of the brick is beveled for maintaining half width at one end and full width at another end. मतलब एक विथ से हाफ और दूसरी विथ को फुल रख के जो हम क्रॉस में कट करते हैं उसे बोलते हैं बेवेल्ड क्लोजर. नेक्स्ट इज बेट. इट इज द पोर्शन ऑफ द ब्रिक कट अक्रॉस द विथ. अगर हम विथ से कट कर दें ब्रिक को हाफ, उसे बोलते हैं हम बेट. इसको हम देखते हैं फिगर्स के साथ. ये देखो यहाँ फिगर में, अगर ये एक ब्रिक है उसे हम हाफ कट करते हैं विथ से तो उसे बोलते हैं हम बेट. फिर होती है 3/4 क्लोजर. मतलब जो विथ को हाफ नहीं बट 3/4 से कट करते हैं तो जो ब्रिक बनती है उसे बोलते हैं 3/4. और जो बच जाती है इसके बाद उसे बोलते हैं क्वार्टर क्लोजर. देन किंग क्लोजर. हमने देखा कि विथ के हाफ से जो कट करते हैं और ट्रायंगुलर पोर्शन तक उसे बोलते हैं किंग क्लोजर. और क्वीन क्लोजर. क्वीन क्लोजर क्या
कि जो हम लेंथ से उसको हाफ कट करते हैं, देखो ये ब्रिक को, उसे बोलते हैं हम क्वीन क्लोजर। फिर आती है स्प्लिट। स्प्लिट यानी हम बीच से काट दें, विथ के बीच से उसे लेंथ वाइज पूरा काट लें, तो उसे हम बोलते हैं स्प्लिट। आई होप यू गाइज आर गेटिंग। So after studying the terms that are used in brick masonry, let's start with types of brick bonds. There are various types of bonds which can be created using bricks. So let's study each bond in detail. The first one is header bond. Heading or header bond is laid on headers. अगर हम bricks को सामने से header दिखे, ऐसे पैटर्न में हम ले करेंगे कि एक हेडर के बाजू में दूसरा, दूसरे के बाजू में तीसरा, ऐसे पूरी लाइन जो पूरी कोर्स होती है वो हेडर से बनाए और एक कोर्स के ऊपर भी दूसरी कोर्स हेडर की बनाए, तो हम ऐसे बॉन्ड को बोलेंगे हेडर बॉन्ड। अगर इससे ऐसे कोई पैटर्न में वॉल बनेगी तो वो वॉल होगी हेडर बॉन्ड से बनी हुई। इट शुड नेवर बी यूज्ड इन स्ट्रेट वर्क एज इट इज़ वेरी वीक। अगर कोई स्ट्रेट वर्क होगा, कोई लंबी दीवार होगी, तो हम ऐसी जगह पे हेडर बॉन्ड का यूज नहीं कर सकते क्योंकि ये वीक होता है। दिस बॉन्ड इज यूज्ड फॉर फेसिंग ऑफ कर्व्ड सरफेस एंड इन फुटिंग्स एंड फाउंडेशंस। ये बॉन्ड कब यूज होता है? जब कर्व्ड सरफेस बनानी होती है या कर्व्ड वॉल बनानी होती है, तब ये बॉन्ड यूज होता है। यहाँ पे भी हम देख सकते हैं कि एक जो बॉन्ड है उसके नीचे दूसरी ब्रिक आएगी। ये जो लाइंस होती है वो स्ट्रेट लाइन नहीं होती है, वो एक ब्रिक के नीचे मिडल में दूसरी ब्रिक रखी जाती है और दो ब्रिक के नीचे मिडल में एक ब्रिक रखी जाती है। इट इज सच दैट कि ये लाइन कभी स्ट्रेट नहीं होनी चाहिए, वरना ये दीवार टूट सकती है। अदर इज स्ट्रेचर बॉन्ड। ब्रिक्स आर लेड इन स्ट्रेचर। ये स्ट्रेचर बॉन्ड में हम देख सकते हैं कि ये एक स्ट्रेचर के बाजू में दूसरा स्ट्रेचर रखते हैं, ब्रिक्स को स्ट्रेचर के वे में अरेंज करते हैं और जो पूरी दीवार बनती है उसे हम बोलते हैं स्ट्रेचर बॉन्ड। इट इज़ यूज्ड इन वॉल्स ऑफ हाफ ब्रिक इन थिकनेस। अगर कोई हाफ ब्रिक थिकनेस वाली वॉल बनानी हो तो हम ये बॉन्ड यूज करते हैं। Due to its constant occurrence in last position, it is also called chimney bond or running bond. इसे हम chimney bond या running bond भी बोलते हैं। This bond doesn't develop proper internal bond. इससे proper internal bond नहीं बनता है। Now let's study English bond. ये बहुत ही popular bond है। This is the most common and popular bond and is used in most of the structures. The English bond consists of alternate layers of headers and stretchers. जब English bond बनाते हैं तो इसमें alternate layers होते हैं headers के और stretchers के. That is to say, one layer will be of stretcher and the other layer of headers. जैसा हम देख सकते हैं ये इमेज में, अभी नीचे जो बेसिक लेयर है, जो फर्स्ट कोर्स है वो स्ट्रेचर का है, उसके ऊपर जो कोर्स आएगा वो हेडर का आएगा। मतलब एक स्ट्रेचर बॉन्ड होगा तो उसके ऊपर हेडर वाली बॉन्ड होगा और हेडर के ऊपर वापस आएगा स्ट्रेचर। ओके, जो तो ऐसे बनता है इंग्लिश बॉन्ड। द ऑल्टरनेट कोर्सेज आर ऑफ हेडर एंड स्ट्रेचर। मतलब एक स्ट्रेचर, एक हेडर, फिर स्ट्रेचर, फिर हेडर, ऑल्टरनेट कोर्सेज होते हैं। Each alternate header is centrally supported over a stretcher. जो स्ट्रेचर होता है उसके सेंटर में आता है, उसके ऊपर सेंटर में होता है हेडर और हेडर के ऊपर सेंटर में आता है स्ट्रेचर। ये है किस लिए? सो दैट वो लाइन ऑफ फोर्स एक स्ट्रेट लाइन ना बन जाए, इसलिए। ओके, English bond constructed requires the following points to be kept in a view. A queen closure must be provided after the coin header. A header course should never start with queen closure. जो हमने अभी टर्म्स देखे क्वीन क्लोजर, तो वो क्वीन क्लोजर को कॉइन हेडर के बाजू में प्रोवाइड करना पड़ता है।
क्यों? क्योंकि अगर ऐसा नहीं प्रोवाइड करेंगे तो स्ट्रेचर के ऊपर हेडर वाला जो बॉन्ड आएगा तो उसमें स्ट्रेट लाइन हो जाएगी, इसलिए ये कॉइन हेडर के बाजू में क्वीन क्लोजर रखते हैं। क्वीन क्लोजर मीन्स अगर हम ब्रिक को सेंट्रल से कट कर लें विड्थ से तो जो बनता है उसे बोलते हैं हम क्वीन क्लोजर। कंटिन्यूस वर्टिकल जॉइंट्स शुड नॉट बी अलाउड। जैसा हमने देखा कि एक पूरी स्ट्रेट लाइन नहीं बननी चाहिए। द जॉइंट्स इन द हेडर कोर्स should be made thinner than those in stretcher course. This is because of the fact that the number of vertical joints in the header course, जो joints होते हैं हेडर कोर्स में वो थिनर होने चाहिए स्ट्रेचर कोर्स से, क्योंकि ये इसमें ज़्यादा वर्टिकल जॉइंट्स आ जाएंगे इसलिए। In the stretcher course, the stretcher should have a minimum length of 1/4 of their length over the headers. मिनिमम 1/4 ब्रिक कवर हो जानी चाहिए स्ट्रेचर की जब ऊपर हेडर बॉन्ड रहेगा तब। ओके, तो ये हुआ है इंग्लिश बॉन्ड। नाउ नेक्स्ट इज फ्लेमिश बॉन्ड। फॉर दिस टाइप ऑफ बॉन्ड ईच कोर्स इज मेड अप ऑफ alternate headers and stretchers. Each header is centered on a stretcher above and below, and every alternate course begins with header in the corner. अभी इंग्लिश बॉन्ड में हमने जो देखा वो alternate कोर्स थे, अभी इसमें एक कोर्स में alternate हेडर और स्ट्रेचर होगा। फॉर जैसे कि हम देख सकते हैं इमेज में, अगर यहाँ पे स्ट्रेचर है तो स्ट्रेचर के बाजू में आएगा 2 हेडर, फिर वापस से आएगा स्ट्रेचर फिर हेडर। ओके, डोंट गेट कंफ्यूज गाइज। जो इंग्लिश बॉन्ड हमने देखा तो इंग्लिश बॉन्ड में पहले वाली नीचे की लाइन, ये जो लाइन थी यहाँ की, ये बॉटम वाली वो कोर्स बोलते हैं जिसे, वो कोर्स था स्ट्रेचर, फिर उसके ऊपर वाला कोर्स था हेडर। अभी फ्लेमिश बॉन्ड में कोर्स नहीं बट एक ही कोर्स में अल्टरनेट हो, एक ही कोर्स में ये स्ट्रेचर है और ये हेडर है, फिर वापस से स्ट्रेचर है और हेडर है, ऐसे जो बनती है उसे बोलते हैं फ्लेमिश बॉन्ड। फॉर ब्रेकिंग द वर्टिकल जॉइंट्स इन द सक्सेसिव कोर्सेस, कॉइन क्लोजर आर इंट्रोड्यूस्ड इन अल्टरनेट क्लोजर कोर्सेस नेक्स्ट टू हेडर। जो वर्टिकल जॉइंट्स हैं उसे अवॉइड करने के लिए हेडर के बाजू में कॉइन क्लोजर्स लगाए जाते हैं। This bond can be significantly subdivided into 2 diverse types, that is single Flemish bond and double Flemish bond. Flemish bond के अंदर भी 2 टाइप्स होते हैं, सिंगल और डबल। So start with double Flemish bond. The headers and the stretchers alternate in each course. जो फ्लेमिश बॉन्ड में हमें देखा वही डबल फ्लेमिश बॉन्ड में होता है, एक ही कोर्स में हेडर और स्ट्रेचर ऑल्टरनेटली ले किए जाते हैं। द लैप इज प्रोड्यूस्ड बाय प्लेसिंग अ क्वीन क्लोजर नेक्स्ट टू द कॉइन हेडर इन एवरी कोर्स। हर एक कोर्स में क्वीन क्लोजर रखा जाता है कॉइन हेडर के बाद में। फ्लेमिश बॉन्ड इज वीकर देन इंग्लिश बॉन्ड। इंग्लिश बॉन्ड ज़्यादा स्ट्रांग होता है। एंड नाउ single Flemish bond. In it, placement of double Flemish bond on the face of the walls. The rest of the wall is built in English bond. जो फेसिंग और बैकिंग हमने अभी ही देखा, तो जो फेसिंग पे बॉन्ड्स होते हैं वो डबल फ्लेमिश बॉन्ड के जैसे, मतलब एक हेडर और एक स्ट्रेचर एक ही कोर्स में ऑल्टरनेट करके ले किए जाते हैं, और जो पीछे की साइड होगी वॉल की वो इंग्लिश बॉन्ड के टाइप बनाई जाती है। Used for walls requiring a good appearance and strength. अभी हमने देखा कि डबल फ्लेमिश बॉन्ड वीक होती है इंग्लिश बॉन्ड के कंपैरिजन में, इसीलिए सिंगल बॉन्ड में ऐसा किया जाता है टू गेट गुड अपीयरेंस एज वेल एज गुड स्ट्रेंथ। नॉट एम्प्लॉयड फॉर वॉल लेस देन 1.5 ब्रिक थिकनेस। ये जो बॉन्ड होता है वो 1.5 ब्रिक के थिकनेस वाली वॉल के नीचे कोई कम थिकनेस वाली वॉल होगी तो उसमें यूज नहीं कर सकते हैं। इट इज हाईली इकोनॉमिकल। लेट्स अंडरस्टैंड बाय फिगर। अभी हम फिगर में देख सकते हैं, ये फर्स्ट वन जो है
वो डबल फ्लैमिश बॉन्ड। फ्लैमिश बॉन्ड में देखो फ्रंट में एक आया स्ट्रेचर, फिर आया हेडर, फिर आया स्ट्रेचर, फिर हेडर, और वैसे ही पैटर्न बैक में भी होगी, हेडर स्ट्रेचर हेडर स्ट्रेचर। और यही चीज़ हम सिंगल फ्लैमिश बॉन्ड में देखते हैं। तो सिंगल में कैसा है, जो फ्रंट साइड है, जो सामने से दिखेगी वॉल, बाहर से दिखेगी, उसमें कैसा होगा, डबल फ्लैमिश बॉन्ड के जैसा, एक हेडर एक स्ट्रेचर, एक हेडर एक स्ट्रेचर। ओके। और जो बैक साइड पे जो वॉल होगी वो इंग्लिश बॉन्ड के जैसे, मतलब एक पूरी कोर्स स्ट्रेचर की तो दूसरी पूरी कोर्स हेडर की। ये आई एम सॉरी गाइज, दिस इज हेडर एंड दिस इज स्ट्रेचर। तो एक एक ऑल्टरनेट कोर्सेज होगी बैक साइड पे, और फ्रंट साइड में होंगी डबल फ्लैमिश बॉन्ड की पैटर्न। आई होप यू गाइज आर गेटिंग। The other bond is Sussex bond. This bond has 3 stretches between every header. हर एक हेडर के बीच में 3 स्ट्रेचर्स होते हैं, 1 2 3, फिर वापस से आया हेडर। देखा, किसी भी कोर्स में देख लो, एक सिंगल कोर्स में एक हेडर के बाजू में 3 स्ट्रेचर्स ले किए जाते हैं, उसे हम बोलते हैं स्ट्रेचर बॉन्ड। द हेडर्स आर सेंटर्ड above the midpoint of the 3 stretchers in the course below. जो हेडर होता है वो नीचे के 3 स्ट्रेचर के सेंटर में होता है। ओके, जनरली यूज्ड एज गार्डन वॉल्स एंड आर रिलेटिवली चीपर देन अदर बॉन्ड्स। जो गार्डन में वॉल्स बनाई जाती है, गार्डन वॉल्स, उसमें ये काम हो लगता है एंड आर रिलेटिवली चीपर। नेक्स्ट इज फेसिंग बॉन्ड. This bond is primarily adopted for thick walls where the facing and backing are chosen to be constructed with bricks of diverse thickness. अगर कोई एक वॉल होगी, उसकी फेसिंग और बैकिंग दोनों की थिकनेस अलग होगी, तो हम ये फेसिंग बॉन्ड का यूज करते हैं। Typically, this bond consists of heading and stretching courses arranged in a manner that one heading course comes after a quite lot of stretching courses. मतलब काफ़ी सारे स्ट्रेचिंग कोर्सेज के बाद एक हेडिंग का कोर्स आता है। ऐसे बॉन्ड को हम बोलेंगे फेसिंग बॉन्ड। द लोड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वॉल्स यूजिंग दिस बॉन्ड इज नॉट यूनिफॉर्म बिकॉज ऑफ द डिफरेंस द फेसिंग एंड द टोटल नंबर ऑफ जॉइंट्स इन द बैकिंग। ये जो लोड डिस्ट्रीब्यूशन होगा ये वॉल में, तो वो यूनिफॉर्म नहीं होगा, मतलब इक्वली लोड डिस्ट्रीब्यूट नहीं होगा, क्योंकि इसकी थिकनेस फेसिंग में और बैकिंग में दोनों साइड डिफरेंट होती है। दिस कैन ऑल्सो लीड टू अनइक्वल सेटलमेंट ऑफ टू थिकनेस ऑफ वॉल। क्योंकि ये 2 थिकनेस वाली एक सिंगल वॉल की 2 थिकनेस होगी, तो इसमें अनइक्वल सेटलमेंट होने के भी चांसेस रहते हैं। नेक्स्ट इज डायगोनल बॉन्ड, बेस्ट सूटेड फॉर वॉल्स of 2 to 4 brick thickness. This bond is normally introduced at every 5th or 7th course along the height of the wall. ये जो बॉन्ड यूज़ किया जाता है वो नॉर्मली 2 to 4 brick thickness वाली जो वॉल होगी, मतलब जो वॉल की थिकनेस जिसमें ज़्यादा होगी 2 to 4 brick वाली, उसी में हम डायगोनल बॉन्ड यूज़ कर सकते हैं। ये बॉन्ड जो होगा वो पहले तो हेडर स्ट्रेचर से ही बनेगा, फिर 5th या 6th कोर्स के बाद हम इसको डायगोनली प्लेस कर सकते हैं। ब्रिक्स इन दिस बॉन्ड आर प्लेस्ड एंड टू एंड इन सच अ मैनर दैट एक्सट्रीम कॉर्नर्स ऑफ द सीक्वेंस रिमेन इन कॉन्टेक्ट विद द स्ट्रेचर्स। मतलब जो एक्सट्रीम एंड होगा किसी भी ब्रिक का वो स्ट्रेचर के कॉन्टेक्ट में रहेगा, डायगोनली होगी, क्रॉस में होगी वॉल ब्रिक्स इसमें। ओके। Next is Dutch bond, a modified form of English cross bond which consists of alternate courses of headers and stretchers. ये जो डच बॉन्ड है वो इंग्लिश कोर्स का अपडेट है। ये इसको मॉडिफाइड करके इंग्लिश क्रॉस बॉन्ड जो था उसका मॉडिफिकेशन है। इसमें अल्टरनेट कोर्सेज में हेडर्स और स्ट्रेचर्स लगाए जाते हैं। In this arrangement of brick bond, every single stretching course begins at a point with a 3/4 bet. हमने देखा था 3/4 bet मतलब जो एक पूरी ब्रिक होगी उसको हम 3rd क्वार्टर से कट करेंगे, मतलब यहाँ से। इसके बाद जो ब्रिक बचेगी उसे हम बोलेंगे 3/4 bet।
तो ऐसी वाली ब्रिक्स में ये पहले 3/4 बेड वाली ब्रिक्स लगाई जाएगी, इसके बाद स्ट्रेचिंग कोर्स आएगा। Every alternate stitching course has a header set next to the 3/4 bed brick provided at the coin। जो coin पे मतलब स्टार्टिंग पे जो होगा वो पहले 3/4 बेड होगा, उसके बाद में स्ट्रेचर वाली ब्रिक आएगी। जब भी स्ट्रेचर की कोर्स होगी तो उसमें दे आर स्टार्टिंग विथ 3/4 बेड। Every alternate stretching course has a header set next to 3/4 bed। यही हमने देखा। This bond is perfect to construct strong corners along the walls which are subjected to excess load। किसी कॉर्नर्स पे अगर ज़्यादा लोड लगता होगा तो ऐसे जगह पे हम ये बॉन्ड का यूज़ कर सकते हैं। तो हमने सारे बॉन्ड्स तो देख लिए, बट जो मेन हमें लगा, जो डे टू डे लाइफ में यूज़ होते हैं जो बॉन्ड्स, वो होते हैं इंग्लिश और फ्लेमिश बॉन्ड। तो उसके डिफरेंस देख लेते हैं। तो फर्स्टली हम देखते हैं इंग्लिश बॉन्ड। दिस बॉन्ड कंसिस्ट ऑफ हेडर्स एंड स्ट्रेचर्स लेड इन ऑल्टरनेटिव कोर्सेज। ऑल्टरनेटिव कोर्सेज में हेडर्स और स्ट्रेचर्स होते हैं, और फ्लेमिश बॉन्ड में दिस बॉन्ड कंसिस्ट ऑफ हेडर्स एंड स्ट्रेचर्स लेड ऑल्टरनेटिवली इन ईच कोर्स। एक ही कोर्स में ऑल्टरनेटिव हेडर और स्ट्रेचर्स होते हैं, और इसमें ऑल्टरनेटिव कोर्सेज में हेडर स्ट्रेचर होते हैं। इंग्लिश बॉन्ड इज द स्ट्रॉन्गेस्ट ऑफ ऑल बॉन्ड्स, whereas Flemish bond is less strong. English bond provides rough appearance, especially for one brick thick wall. Flemish bond provides good appearance. English bond की appearance rough होती है, स्पेशली 1 brick thick wall होगी तो, और फ्लैमिश बॉन्ड का अपीयरेंस अच्छा रहता है। There are no noticeable continuous vertical joints in the structure built in English bond. Noticeable continuous vertical joints नहीं होते हैं इंग्लिश बॉन्ड में, या और फ्लैमिश बॉन्ड में देखें तो there are partly continuous vertical joints in the structure built in this bond। अगर फ्लैमिश बॉन्ड से हम कोई मैसोनरी करते हैं किसी वॉल की, तो इसमें कंटिन्यूस वर्टिकल जॉइंट होते हैं, पार्टली होते हैं। इन इंग्लिश बॉन्ड नॉट मच अटेंशन इज रिक्वायर्ड, बट अगर फ्लैमिश बॉन्ड होगा तो इसमें स्पेशल अटेंशन चाहिए। इंग्लिश बॉन्ड इज कॉस्टली बिकॉज ब्रिक बेड्स आर नॉट अलाउड। इसमें हम ब्रिक्स के टुकड़ा करके यूज़ नहीं कर सकते, पूरी पूरी ब्रिक्स यूज़ करनी पड़ती है, इसलिए ये कॉस्टली होती हैं। whereas Flemish bond is economical because brick beds are allowed for forming this bond। हम ब्रिक्स को ब्रिक बेड्स के टुकड़े करके भी हम बीच बीच में लगाते हैं, तो ये इकोनॉमिकल होती है। This image shows the difference between the English and Flemish bond। देखो, फ्लैमिश बॉन्ड में एक स्ट्रेचर, एक हेडर, फिर वापस से स्ट्रेचर एक ही कोर्स में, और इंग्लिश बॉन्ड में एक कोर्स पूरी आई स्ट्रेचर की, फिर पूरी हेडर की। ओके, आई होप यू गाइज आर गेटिंग दिस। द नेक्स्ट टॉपिक इज टिपिकल लेआउट ऑफ अ बिल्डिंग। साइट प्लान शोज द प्लॉट ऑफ लैंड ऑन विच कंस्ट्रक्शन ऑफ द बिल्डिंग इज डन और विल बी डन। द प्लान ऑफ द बिल्डिंग इज शोन बाय हैचिंग। ये कोई एक साइट का प्लान है, उसमें जो हैचिंग मतलब ये जो पार्ट दिखाया गया है वो बिल्डिंग की बाउंड्री मार्क की गई है। यहाँ पे बिल्डिंग बनी हुई है या बनने वाली होती है, तो ये सब प्लॉट्स हैं, और प्लॉट्स के बीच में ये हमारी बिल्डिंग जो बनेगी उसका लोकेशन मार्क करके दिखाया गया है। द सराउंडिंग रोड्स एंड अ लिटिल पार्ट ऑफ द नेबरहुड इज ऑल्सो शोन इन साइट प्लान। जो साइट प्लान होगा इसमें आसपास के रोड्स भी दिखाए जाएंगे, जो नज़दीकी रोड्स होंगे वो, और आसपास के नेबरहुड वाले मतलब नेबरहुड के प्लॉट्स होंगे वो भी दिखाए जाते हैं। लेट्स सी इन दिस इमेज। ये है फ्रंट स्ट्रीट, यहाँ से मेन रोड जाती है, फिर यहाँ से अंदर आए और ये एक बिल्डिंग है हमारी, फिर इसके फाउंडेशन की जो बाउंड्री दे के रखी है, फिर ये सेटबैक डिस्टेंस है, मतलब जो घर के हम बिल्डिंग बनाते हैं
उसमें हम थोड़ी जगह छोड़ने के बाद हमारी बाउंड्री वॉल बनाते हैं, तो वो जो बीच में गैप रहा उसे हम बोलते हैं सेटबैक डिस्टेंस, और जो वॉल होती है, जो लाइन होती है, उसे हम बोलते हैं सेटबैक लाइन। The last topics that are symbols used in electrical layout. Electrical layout जब बनती है किसी भी बिल्डिंग की या किसी भी फ्लोर की, तो उसमें जो जो symbols यूज किए जाते हैं उसे बोलते हैं symbols used in electrical layout. तो this figure shows various figures, various symbols that are used. The other symbols are in this figure. जो एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो उसमें इनमें से किसी भी 5 या 7 को हमें बनाना होता है, तो यू गाइज कैन रिमेंबर एज पर योर प्रेफरेंस। नेक्स्ट इज सिंबल्स यूज्ड इन वाटर सप्लाई एंड प्लम्बिंग। तो वही सब सिंबल्स जो वाटर सप्लाई एंड प्लम्बिंग में यूज होते हैं, किसी भी घर का प्लान होता है तो उसमें वाटर सप्लाई और प्लम्बिंग के लिए जो सिंबल्स यूज होते हैं वो ये सब सिंबल्स हैं। एग्जाम में जब क्वेश्चन आएगा तो इनमें से किसी भी 5 या 7 को हमें ड्रॉ करके मेंशन करना रहेगा, तो यू कैन रिमेंबर एनी 5 और 7 एज पर योर प्रेफरेंस। दिस आर अदर सिंबल्स। एंड फाइनली द सिंबल्स दैट आर यूज्ड फॉर सैनिटेशन। तो दिस फिगर shows the various symbols that are used for sanitation. You can remember 5 or 7 as per your preference. Okay guys, जो भी आपको सही लगे, जो इजी लगे, जो आपको याद रहते हैं, तो वो कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। कोई भी प्लान आप देख लो किसी भी बिल्डिंग का, तो उसमें सैनिटेशन के लिए, इलेक्ट्रिकल सप्लाई के लिए आप ये सब सिंबल्स देखोगे और यू गाइज कैन रिलेट इट। So let's come to an end of this video series. हमने देखा बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन, उसके 3 पार्ट्स में वीडियो थे, तो this is the end of this first series. I hope you guys are getting any suggestion or any queries you can mention in the comment box. Thank you guys. Stay tuned till the next video.